लोकेशन था 27.7 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड एवं 86 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड। तो ये नेपाल में एवं नेपाल का जो जगह को बोला जा रहा है दैट इज आपका माउंट एवरेस्ट के नजदीक एक टाउन नामचे बाजार, वहां से 60 किलोमीटर वेस्ट ऑफ नामचे बाजार। तो ये है फर्स्ट ट्रेमर। इसके बाद आफ्टर शॉक 2-3 दिन रहता है। तो इसका फर्स्ट जो आफ्टर शॉक थोड़ा ज्यादा क्वांटिटी में आया 6.2 इन रिक्टर स्केल, दैट इज मॉडरेट वन। टाइमिंग था उसका 13 आवर्स 6 मिनट्स 54 सेकेंड्स IST एवं इसका लोकेशन था 27.6 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड एवं 86.1 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड। ये भी सेम वही नेपाल में। तो नेपाल एरिया बेसिकली वाल्नरेबल, इट इज कमिंग इन जोन 5 एवं वहाँ भूकंप का इफेक्ट हमारे प्रदेश में आएगा। जैसे कि आप जानते हैं, एक छोटा एग्जांपल, तालाब में एक स्टोन थ्रो करेंगे तो जहाँ पे स्टोन गिर रहा है दैट इज एपी सेंटर। वहाँ से जितना दूर जाएंगे वहाँ उसका आपका इंटेंसिटी कम हो जाएगा। हमारे प्रदेश काफी दूर, यहाँ पे बिल्कुल इस वजह से कोई खतरा नहीं है, लेकिन फिर भी प्रॉक्सिमिटी के कारण रीवा एवं जो सागर संभाग, यहाँ पे मैंने एडवाइस दिया कि लोग कच्चा मकान पे ना रहे। कच्चा मकान बार बार ऐसे मैंने ट्रेमर 2-3 ऐसे आफ्टर शॉक भी आएगा तो उसमें क्रैक्स वगैरह आ सकता, कच्चा मकान कोलैप्स हो सकता एवं